बारिश की रात थी। पुराना घर हवा में चरमराने लगा। अंदर अचानक पायल की आवाज गूंजी, छन छन। रवि ने टॉर्च जलाई। दीवार पर एक उल्टी चलती परछाई दिखी। सांसें भारी हो गईं। अचानक पीछे से ठंडी आवाज आई, तू मेरे घर में क्यों आया? टॉर्च बुझ गई। अंधेरे में किसी के बाल चेहरे पर गिरे। लाइट जली। रवि गायब था और दीवार पर खून से लिखा था, अब ये घर मेरा नहीं, तेरा है।